हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल आर्यव्रत एंड टेक में आप लोगों का स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ क्योंकि काफ़ी अमेजिंग लूट मुझे रिसीव हुई है। ये फ्लिपकार्ट की तरफ से है और काफ़ी अच्छा मुझे रिसीव हुआ है। थोड़े दिनों पहले मैंने टेलीग्राम पर डाला था इस लूट के बारे में। जो भी टेलीग्राम पर नहीं है क्योंकि उन्होंने काफ़ी कुछ मिस कर दिया है, क्योंकि शॉर्ट लूट ऑफर्स वहीं पे आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो काफ़ी लोगों ने लूटा भी होगा इसको। इसकी एक्चुअल प्राइस 250 से 300 रुपये के बीच में है और ये सिर्फ और सिर्फ 74 रुपीज़ में मुझे रिसीव हुआ है। इसका कोई डिलीवरी चार्ज भी मुझे नहीं देना पड़ा है। तो आप लोग खुद ही देख सकते हैं कितना अच्छा मुझे रिसीव हुआ है। बहुत ही प्यारा पीस है ये। और जिसने भी टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं करा है वो टेलीग्राम को ज्वाइन कर ले, क्योंकि वहाँ पे बहुत कुछ है। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं टेलीग्राम पे कितना कुछ आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। जैसे 8 रुपये का वो डब्बा, 79 रुपीज़ का ये कुर्ता, और भी पेटीएम लूट्स मैंने डाली हुई है। काफ़ी कुछ आप लोगों को टेलीग्राम पे देखने को मिलेगा। ग्रॉसरी की ये लूट फ्लिपकार्ट से, और भी बहुत कुछ आप लोगों को टेलीग्राम पे देखने को मिल जाएगा, क्योंकि काफ़ी लोगों ने बहुत कुछ लूटा है। आप लोग भी लूट सकते हैं। तो जिसने भी टेलीग्राम को नहीं ज्वाइन करा है वो टेलीग्राम को ज्वाइन कर ले फट से, क्योंकि काफ़ी अमेजिंग ऑफर्स आप लोगों को वहाँ पे देखने को मिलेंगे। और जिसने अभी तक ये वाला वीडियो वॉच नहीं करा है वो भी वॉच कर ले। और फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे, तो एक लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंच पाए और आप लोग हमारे ऑफर्स को ग्रैब कर पाए, मिस ना कर सके। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अब नेक्स्ट लूट ऑफ़र में। तो बाय बाय।